مالك الحاربين رب الشهداء والصديقين ثم الصلاة والسلام على رسول الله النبي الأمين سيدنا المعيد بشيرنا المشدد نذيرنا المجدد محمودنا الأحمد أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فل وعلى أهل بيت الطيبين الطاهرين الذين ذهب الله عنهم الرجس أهل البيت ويطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرج سيما بقية الله في الأرضين لعنة الله على أعدائهم أجمعين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على صاحب دعوة النبوية والصولة الحيدرية والعصمة الفاطمية والحلم الحسنية والشجاعة الحسينية والعبادة السجادية والمعاصر الباقرية والآثار الجعفرية والعلوم الكاظمية والحجج الرضوية والجود التوقفية والنقابة الناقضية والحيبة الأسكرية لقائم بلا حق اللهم صل على محمد سب ساتھ مل کے امام سمانہ کی سلامتی کی دعا پڑھیں گے بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد وعلى محمد وأجل فرجهم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وفرقانه الحميد وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس لهم قلوب لا يفقهون بها لهم أعين لا يبصرون بها لهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون فقد قال إمام جعفر صادق عليه الصلاة والسلام بسم الله الرحمن الرحيم فمن عرف فاطمة حق معرفتها فمن أدرك ليلة القدر فإنما سميت فاطمة لأنك خلق فتم عن معرفتها حاضرين مجلس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته میری عزیز ماں بہنیں سورہ آراف کی آیت نمبر 179 نمبر کی آیت اور چھٹے امام کی ایک حدیث کی روشنی میں مسلسل 9 دنوں سے ہماری گفتگو ہو رہی ہے کہ پروردگار عالم سورہ آراف کی 179 نمبر کی آیت میں ارشاد فرماتا ہے کہ بہت سے لوگ انسان اور جنات ہیں ولقد ذرعنا لجہنما کثیر من الجن والانس انسان اور جنات کی اکثریت ہے جن کے لیے ہم نے جہاں لوگوں کو کان دیے ہیں لیکن وہ سنتے نہیں ہیں اولئک کل انعام قرآن کہتا ہے یہ وہ لوگ ہیں وہ جانوروں کی طرح سے ہیں بل ہم اضل بلکہ قرآن کہتا ہے کہ جانوروں سے بھی زیادہ گمراہ ہے اولئک ہم الغافلون یہ وہ لوگ ہیں جو غفلت میں پڑے ہوئے ہیں یقیناً عزیزو ایک ظاہری آنکھیں ہیں
और एक दिल की आंखें हैं। मोमिन को खुदा ने चार आंखें दी है, दो जाहिरी आंखें होती है, दो दिल की आंखें होती है। इमाम कहते दो जाहिरी कान होते हैं, मोमिन को दो दिल के कान होते हैं। असल में ये दिल के कानों से सुना करता है, ये दिल की आंखों से देखा करता है, ये अपने दिल से गौर और फिक्र के साथ ये समझा करता है। मेरी अजीज माँ बहने, दिल के मुर्दा हो जाने की 10 वजूहात अल्लाह के रसूल फरमाते हैं कि वो कौन सी वजह है, वो कौन से सबब है, वो कौन से रीजन है, वो कौन सी इल्लतें हैं जिससे इंसान का दिल मर जाया करता है। और जब इंसान का दिल मर जाए तो एक चलती फिरती लाश की तरह से, इसलिए कि अमीरुल मोमिनीन कहते हैं कि जिस्मों को इबादत में थकाने से बेहतर है कि इंसान दिल से खुदा का कस्द करे। दिल के जरिए से खुदा का कस्द करना जो है वो जिस्मों को थकाने से ज्यादा बेहतर है। यानी कि एक वक्त आता है इंसान मुसल्ले पर सजदे पे सजदे किए जा रहा है, नमाजों पे नमाजें पढ़े जा रहे हैं, लेकिन दिल उसका किसी और जगह पे है। तो अमीरुल मोमिनीन कहते हैं कि जिस्मों को थकाने से बेहतर है कि दिल से खुदा का कस्द किया जाए, दिल से खुदा का इरादा किया जाए। और नहजुल बलागा में मौला ने इसकी निशानी भी बताई, जिस पर हमारी गुफ्तगु हो चुकी है। आइए मेरी अजीज माँ बहने, आज चूंकि आखिरी मजलिस है तो दिल को मुर्दा बनाने वाली 10वीं वजह, दिल कौन कौन सी बातों से मर जाया करता है। अल्लाह के रसूल कहते हैं कि सबसे पहली वजह या सबसे पहला सबब दिल के मर जाने का यह है कि तुमने अल्लाह की मारिफत हासिल की लेकिन अल्लाह की इताअत नहीं की। जब कोई बंदा इताअत परवरदिगार आलम न करे तो उसका दिल मर जाया करता है, जबकि खुदा की मारिफत है, खुदा को पहचानता है, इसके बावजूद वो इताअत की मंजिल पे नहीं आ रहा है। दूसरी वजह दिल को मुर्दा बनाने वाली, अल्लाह के रसूल कहते हैं कि क्योंकि तुमने कुरान की तिलावत की लेकिन कुरान की बातों पर अमल नहीं किया, लिहाजा तुम्हारे दिल मुर्दा हो गए। तीसरी वजह अल्लाह के रसूल कहते हैं कि तुमने रसूल से मोहब्बत का दावा तो किया लेकिन आले रसूल से तुमने बुग्ज रखा, लिहाजा तुम्हारे दिल मुर्दा हो गए। फिर अल्लाह के रसूल कहते हैं कि चौथी वजह दिलों को मुर्दा बनाने वाली, तुमने शैतान से दुश्मनी का दावा तो किया लेकिन आमदन शैतान के रास्ते पर अपने आप को चलाया। ये नहीं था कि गलती से शैतान के रास्ते पर चले गए, जानबूझ के तुमने अपने आप को शैतान के रास्ते पर चलाया, लिहाजा तुम्हारे दिल जो है वो मुर्दा हो गए। पांचवी वजह अल्लाह के रसूल कहते हैं कि तुमने जन्नत से मोहब्बत का दावा तो किया लेकिन ऐसे काम नहीं किए जो तुम्हें जन्नत में लेके जाए, अपने आप को तुमने जन्नत के रास्ते पर नहीं चलाया, लिहाजा तुम्हारे दिल मुर्दा हो गए। छठी वजह अल्लाह के रसूल कहते हैं कि तुमने जहन्नम से डरने का दावा तो किया, ये तो कहा कि हम आग से डरते हैं, जहन्नम से डरने का तुमने दावा तो किया लेकिन खुद अपने जिस्म को तुमने जहन्नम की आग में डाल दिया, लिहाजा तुम्हारे दिल मुर्दा हो गए। सातवीं वजह अल्लाह के रसूल कहते हैं कि तुमने मुर्दों को अपने हाथों से दफन तो किया लेकिन तुमने इबरत हासिल नहीं की, लिहाजा तुम्हारे दिल मुर्दा हो गए। आठवीं वजह दिलों को मुर्दा बनाने वाली, अल्लाह के रसूल कहते हैं कि क्योंकि तुमने दुनिया से बुग्ज का दावा तो किया, ये तो कहा कि हम दुनिया से नफरत करते, हम दुनिया को पसंद नहीं करते, इसलिए कि दुनिया हमेशा रहने की जगह नहीं है, हम तो आखिरत को पसंद करते, लेकिन इसके बावजूद तुमने दुनिया को इकट्ठी की, लिहाजा तुम्हारे दिल मुर्दा हो गए। फिर इसके बाद अल्लाह के रसूल कहते हैं कि नवी वजह तुम्हारे दिलों को मुर्दा बनाने वाली, तुमने ये तो कहा कि मौत यकीनन आनी है, मौत का इकरार तो किया लेकिन मरने के लिए तुमने कोई तैयारी नहीं की, कुल्लो नफ्सिन जायकतुल मौत तो कहा लेकिन हर नफ्स को अगर मौत का जायका चखना है, ये दुनिया एक मुसाफिर खाने की तरह से है तो इस मुसाफिर खाने के लिए इतना बड़ा घर बना लिया, मुसाफिर खाने में जहाँ पे ज्यादा नहीं रहना वहाँ पे लिए इतना ज्यादा बसा लिया, तो जहाँ पे हमेशा हमेशा के लिए रहना है वहाँ के लिए तुमने क्या किया। रिसालत माफ कहते मौत का इकरार तो किया लेकिन मरने की तुमने कोई तैयारी नहीं की, लिहाजा तुम्हारे दिल मुर्दा हो गए। और आइए आज 10वीं वजह दिलों को मुर्दा बनाने वाली, अल्लाह के रसूल कहते हैं कि 10वीं वजह तुम्हारे दिल मुर्दा हो जाने की ये है कि तुमने लोगों के ऐबों पर तो नजर डाली लेकिन अपने ऐबों पर नजर नहीं डाली, अपने ऐबों को भूल गए, किसी और की ऐब जोई करने के लिए बैठे तो कहा वो तो ऐसी लेकिन वही बुराई अगर मेरे अंदर पाई जाए। अमीरुल मोमिनीन यही कहते हैं ना, सबसे बड़ा ऐब यही है कि जो तेरे अंदर पाया जाए और तू लोगों में तलाश कर।
खुदा सत्तारुल अयूब है, ऐबों पर पर्दा डालने वाला है। लिहाजा अल्लाह के रसूल कहते कि तुमने लोगों के ऐबों पर तो नजर डाली लेकिन अपने खुद के ऐबों को तुम भूल गए। अब देखिए सबसे बेहतरीन इंसान कौन सा है? अमीरुल मोमिनीन नेजुल बलागा में हिकमत में बयान करते हैं कि सबसे बेहतरीन इंसान मोमिन वो है कि जिसकी आंखें फातबेरु या ओली अबसार। सूरह हश्र की आयत नंबर 2 में खुदा क्या कहता है, ऐ खुली हुई आंखों इबरत हासिल करो। सबसे बड़ी बाबसीरत आंखें कौन सी होती है? देखने वाली आंखें। देखिए जब आंखों का नंबर चेक कराने के लिए जाते हैं ना तो डॉक्टर कैसे चेक करते, दूर की एक चीज को दिखाते, लिखा हुआ कितना ज्यादा तुम्हें नजर आता है। हमें लगता है कि आंखों में चश्मे आ गए, नंबर आ गए, हमें नजर नहीं आता। डॉक्टर चेक करके कहेगा कि आपको तो बहुत दूर के बारीक बारीक लफ्ज भी नजर आते। इसका मतलब ये है कि आपकी आंखों में चश्मा अभी नहीं लगेगा। इस्लाम किसे कहता है कि बाबसीरत? ये आंखें तो बड़ी हम सोचते कमजोर है लेकिन डॉक्टर कहते हैं नहीं, आंखें आपकी बिल्कुल कमजोर नहीं है, आपको तो सब कुछ नजर आ रहा है। अमीरुल मोमिनीन कहते हैं सबसे बाबसीरत आंखें, बेहतरीन आंखें कौन सी है? बेहतरीन आंखें कौन सी? कहते हैं कि अमीरुल मोमिनीन कहते हैं सबसे बेहतरीन और बाबसीरत आंखें वो है जो खैर पे जाके रुके। और हो ही नहीं सकता कि किसी के अंदर कोई भी खैर ना पाई जाए। एक इंसान पूरा बुराइयों का मजमुआ हो ही नहीं सकता, किसी के अंदर कोई तो खैर पाई जाती है ना। मौला कहते सबसे बाबसीरत आंखें वो है जो खैर पे जाके रुके, हमेशा खैर की तलाश करे। और फिर अमीरुल मोमिनीन कहते कि सबसे बेहतरीन इंसान वो है जो अपने गुनाहों का कला कमा करे, अपने गुनाहों के लिए किला कमा करे, यानी अपने गुनाहों को कम करने की कोशिश करे, न कि दूसरे के गुनाहों के बारे में फिक्र करे। और यही वजह है जब शहजादी कौनैन की जिंदगी की बात आए तो देखिए बीवी ने मौत के हवाले से कैसी तैयारी की, जबकि हमें और आपको बीबी की जिंदगी से दर्स लेते हुए अपनी मौत के लिए तैयारी करनी चाहिए, हमें अपनी बख्शिश के लिए दुआ करनी चाहिए, बल्कि शहजादी कौन है हमारी बख्शिश के लिए दुआ करे, हमारे लिए तैयारी करे। अपनी मौत के वक्त शहजादी कौन है कैसी तैयारी कर रही है। और आइए जब ऐबों की बात आई तो अल्लाह के रसूल ये इरशाद फरमाते हैं, शहजादी फातिमा जहरा कहती है कि एक दिन जब मैं अपने बाबा के पास अब जब एक दिन मेरे बाबा ने मुझको देखा तो मैं बिस्तर बिछा रही थी और बच्चों को सुलाने की तैयारी कर रही थी। मेरे बाबा ने कहा कि ऐ बेटी फातिमा तब तक न सोना जब तक चार काम अंजाम न दे दो। कहा बेटी जब तक कुरान को खत्म न कर लो तब तक न सोना। बेटी जब तक जो है तमाम अंबियाओं को अपना शफी न बना लो, अपना शफात करने वाला न बना लो, न सो जाना। बेटी जब तक तमाम मोमिनात को राजी न कर लो तब तक न सोना। ऐ बेटी जब तक हज और उमरे को अदा न करो तब तक न सो जाना। देखिए ये जो चार बातें अल्लाह के रसूल ने बीबी को बताई कसरत से हम सब ने सुनी, और इसके लिए रसूल अल्लाह ने क्या बताया वो भी हम सब जानते। दो गुनाह है और दोनों गुनाहों की अलग अलग तौबा है, एक होता है हुकूकुल्लाह और एक होता है हुकूकुन्नास। जब हुकूकुल्लाह में कमी हो जाए तो वो परवरदिगार आलम जो है वो माफ करने का हक रखता है, माफ कर सकता है। जरूरी नहीं है कि हमेशा परवरदिगार आलम हमेशा अदल से काम ले, अक्सरियत अल्लाह जो है अपने फजल से काम लेता है। इसीलिए चौथे इमाम सहीफे कामिला में क्या दुआ मांगते, रब्बे आमिलना बे फजले का वला तो हामिलना बे अदले का, परवरदिगारा मुझसे अपने फजल से काम लेना, अदल से काम न लेना। अदल से काम लेगा तो मैं जन्नत में जाने के काबिल न रहूंगी, क्योंकि तेरी नेमतें इतनी ज्यादा मेरे पास है, मेरी इबादतें ये काबिल नहीं है कि मैं जन्नत में जा सकूं। यहां पे अगर हुकूकुन्नास के लिए इंसान ने कोई गड़बड़ की है, लोगों के हक को जाया किया है, तो तब तक इंसान के लिए माफी नहीं है कि जब तक लोग माफ न कर दे। और यहां पे अल्लाह के रसूल ने तीसरी बात क्या बताई, ऐ बेटी फातिमा जब तक मोमिनात को अपने आप से राजी न कर लो, उसके हक में इस्तगफार न कर लो, माफी न मांग लो, तब तक बिस्तर पे न जाना, तब तक न सोना। कहा बाबा ये चार काम मैं कैसे करूं? तो रिसालत नामे, जबकि शहजादी जानती थी लेकिन हमें और आपको बताने के लिए।
कहा बेटी तीन मर्तबा सूरह तौहीद की तिलावत सोने से पहले करे तो पूरे कुरान की तिलावत का सवाब। गोया उसने कुरान खत्म कर दिया। दूसरी बात के ए बेटी, अगर कोई मोहम्मद और आले मोहम्मद को सोने से पहले दुरूद पढ़े तो गोया ऐसा ही है कि जैसे उसने तमाम अंबिया को अपना शफात का हकदार बना दिया, शफी बना दिया अपने अपने लिए। मोहम्मद और जब दुरूद की बात आई तो हमारे मासूम इमाम ये इरशाद फरमाते हैं कि अगर चाहते हो कि शैतान तुम्हारे करीब ना आए तो जान लो कि शैतान दो कैटेगरी के हैं, शैतान दो किस्म के हैं, एक जिनों वाला शैतान, एक इंसानों वाला शैतान। जिन वाले शैतान को तो भगाने के लिए तुमने ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम पढ़ दिया तो ये जिन वाला शैतान भाग जाएगा, लेकिन एक इंसानों वाला शैतान है जो तुम्हारे पास से नहीं भागेगा। अब इंसानों वाले शैतान को भगाने के लिए तुम्हें क्या करना है, तो मासूम इमाम ये कहते हैं कि इंसानों वाले शयातीन को अपने इर्द गिर्द से अपने पास से भगाने के लिए मोहम्मद और आले मोहम्मद पर दुरूद पढ़ो ताकि ये शयातीन तुम्हारे आसपास न भटके और तुम्हारे करीब से चले जाए। आइए मेरी अजीज माँ बहने, रिसालत माँ ने जो चार बातें अपनी बेटी फातिमा जहरा को बताई, ए बेटी फातिमा जहरा सोने से पहले तीन मर्तबा सूरे तौहीद की तिलावत, मोहम्मद और आले मोहम्मद पर दुरूद ताकि तमाम अंबिया को तुम अपना शफी बना लो, मोमिनीन के हक में इस्तगफार करो, मगफिरत की दुआ करो। अगर तुमने उनके लिए इस्तगफार किया तो गोया तुमने तमाम मोमिनीन को अपने से राजी कर लिया, तमाम मोमिनात को अपने से राजी कर लिया। ए बेटी बगैर हज और उमरा किए न सो जाना, हज और उमरा बाबा बिस्तर पे सोए सोए बेटी कैसे करे। कहा बेटी अगर कोई तस्बीहात अरबा सोने से पहले पढ़े, सुभान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर, तो गोया उसे हज और उमरे का सवाब मिलेगा। और आइए मेरी अजीज माँ बहने, जहाँ पे दसवीं बात ऐबों पर पर्दा डालना, जहाँ पे दसवीं चीज इंसान के दिलों को मुर्दा बना देती है, तुमने अपने ऐबों को भूल गए और लोगों के ऐबों पर नजर डाली, वहीं पर देखिए मैंने पहली मजलिसों में वादा किया था कि हदीस फवातीम यानी क्या, जिस हदीस के राइटर या रावी बयान करने वाले, जिसने बयान किया है वो हदीस के रावी एक से ज्यादा फातिमा हो, ऐसी एक हदीस। और आज मैं एक ऐसी हदीस आपको बताना चाहती हूँ, एक हदीस तो हदीस फवातिम इतनी बड़ी तकरीबन, आप सोचिए अगर मैं वो हदीस बयान करूँ तो एक पूरा घंटा उसी में गुजर जाए, लिहाजा उस हदीस को मैंने छोड़ दिया। हदीस फवातिम यानी जिसकी तमाम राविया, जितनी भी रावी है हदीस नकल करने वाली, वो तमाम फातिमा नाम है, तमाम की तमाम, तकरीबन एक या दो को छोड़ के तमाम फातिमा नाम की राविया है जिन्होंने इस हदीस को बयान किया। अब ताज्जुब की बात ये है, एक के बाद दीगर, ये जितनी भी फातिमा नाम की रावी है, एक तो हमारी शहजादी, आखिर में जाके ये सिलसिला मिलेगा शहजादी फातिमा से, लेकिन एक बड़ी अजीबो गरीब बात, एक तो एक हदीस बीबी की हमें जानने को मिलेगी हदीस फवातीम के हवाले से, दूसरी बात ये कि जब इनके राइटर को, रावी को आप देखेंगे तो आप बड़े ताज्जुब से इस बात पर आ जाएंगे, इस फैसले पर आप आ जाएंगे कि एक ही घर में कितनी कितनी लड़कियों के नाम फातिमा रखे जाते थे। अब ये हदीस शुरू होती है अवालेमुल उलूम जिल्द नंबर 21 और सफा नंबर 354, जहाँ पे ये हदीस फवातीम में बयान करी हूँ। मैंने कहा था और भी हदीस फवातीम थी, लेकिन चूंकि मैंने वादा किया था मैंने आपके सामने बयान करनी है, लिहाजा मैंने एक बिल्कुल मुख्तसर वाली हदीस है, चूंकि इसके हवाले बहुत लंबे हैं। अब आप हवाले देखिए, सबसे पहले कहते कि फातिमा बिनते मोहम्मद इब्ने अहमद इब्ने मूसा मूसाए मुबरका, मूसाए मुबरका कौन थे, नवे इमाम इमाम जवाद की औलाद, अगर जो ईरान ज्यारत करके आए उन्हें पता है कि शहर कुम में मूसाए मुबरका की जियारत भी, इनकी कब्र भी है जहाँ पे चहल अख्तरान की जियारत के लिए हम जाते, वहीं पर इनकी भी कब्र मुबारक है। अब ये एक अलग डिटेल है कि इनको क्यों मूसाए मुबरका के नाम से याद किया जाता है, अब एक अलग वजह, जब हम जियारत पे जाते हैं तो इसकी पूरी डिटेल वहाँ पे बताई जाती है, इसके लिए हमारे पास आज टाइम नहीं है। आइए पहली राविया है फातिमा बिनते मोहम्मद इब्ने अहमद इब्ने मूसा मुबरका, मूसाए मुबरका ये वही है जो नवे इमाम की औलाद। अब इन्होंने
सुना दूसरी फातिमा, ये कौन सी फातिमा है? ये है फातिमा बिनते अहमद इब्ने मूसा मुबरका, यानी मूसा मुबरका का एक बेटा, उनका बेटा और उनके बेटे की बेटी। अब ये सिलसिला आगे बढ़ा, फातिमा जो मूसा मुबरका की एक है उसकी पोती और एक है मूसा मुबरका की डायरेक्ट पोती, एक है पर पोती और एक है पोती, दोनों के नाम फातिमा। इन्होंने सुना इमाम रजा की बेटी फातिमा से, यानी फातिमा बिनते अली रजा। अब आप सोचिए, खानदानों में एक ही घराने में कितनी बेटियों के नाम फातिमा, ये तीसरी फातिमा। तकरीबन इस रिवायत में मैंने 9 फातिमा के नाम देखे, पूरी रिवायत में टोटल 10 रावी है, जिसमें से 10 में से 9 रावी जो है वो फातिमा नाम के। हदीस से फवातीम, देखिए तीसरी राविया है इमाम रजा की बेटी यानी जनाबे फातिमा। अब ये सिलसिला आगे बढ़ा, चौथी रावी है इमाम मूसे काजिम की बेटी फातिमा। अब आप सोचिए, इमाम अपनी बेटी का नाम फातिमा रखे तो बहन का नाम भी फातिमा है। सातवें इमाम की बेटी फातिमा, इन्होंने सुना पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, नौवां, हत्ता के 90 सिलसिले तक ये बात जाती है। यहाँ पे कहा चौथे सिलसिले में कहा इमाम मूसा काजिम की बेटी फातिमा, पांचवे सिलसिले में कहा इमाम जाफर सादिक की बेटी फातिमा, छठे इसके बाद वाले सिलसिले में कहा कि पांचवे इमाम की बेटी फातिमा, उन्होंने सुना चौथे इमाम की बेटी फातिमा से, उन्होंने सुना तीसरे इमाम की बेटी फातिमा से, और फिर इसके बाद उन्होंने सुना दूसरे इमाम, उन्होंने सुना इमाम हुसैन की बेटी फातिमा से, उन्होंने सुना मौलाए कायनात की बेटी जनाबे जैनब से। बस एक रावी जनाबे जैनब है, बस 10 राविया में 9 रावी जो है वो फातिमा है। अब आप सोचिए, फातिमा नाम रखने का अहलुल बैत के घराने में कितना बड़ा ट्रेंड था, कैसे नामे फातिमा रखते थे, और हम नए नाम की तलाश करते, बेटियां पैदा होती है, बेटे पैदा होते, जबकि नामे फातिमा और नामे अली किस कसरत से रखे जाते थे इनके घरों में। आप देखिए ये सिलसिला 9 रावी 10 रावी में से एक रावी जनाबे जैनब है बस, और जनाबे जैनब ने सुना अपनी वालिदा, 10वीं रावी है जनाबे फातिमा जहरा रसूल की बेटी फातिमा से, और इन्होंने क्या हदीस सुनी, इसे कहते हदीस फवातीम, यानी जिस हदीस के रावी जो है वो एक से ज्यादा फातिमा हो। कितनी फातिमा हुई? 9 फातिमा। इस हदीस की राविया कहते कि जनाबे फातिमा ने सुना अपने वालिद से, बीवी बयान करती है कि बेशक जो कोई आले मोहम्मद की मोहब्बत में इस दुनिया से जाए, जो कोई आले मोहम्मद की मोहब्बत में इस दुनिया से जाए, तो शहजादी कहती कि मेरे बाबा ने मुझसे कहा, और यह सिलसिला पहुंचा इमाम जवाब के बेटे मूसाए मुबरका की पर पोती तक। इन्होंने जनाबे जहरा की इस हदीस को बयान किया कि जो कोई आले मोहम्मद की मोहब्बत में इस दुनिया से जाए तो वो मामूली मौत नहीं मरता, वो शहीदों की मौत मरता है। मन माता अला हुब्बे आले मोहम्मद माता शहीदा, वो शहीदों की मौत मरता है, और ऐसे ही शहीदों की मौत मिल जाती है। शहादत के दर्जे पर फायज होने के लिए इंसान को कितनी बड़ी कुर्बानी देनी पड़ती है, सबसे पहले तो अपनी ख्वाहिशात की कुर्बानी देनी पड़ती है, घर को छोड़ना पड़ता है, घर बार को, बीवी बच्चों को छोड़ के इमाम के डिफेंस के लिए, इमाम के दिफा के लिए, इमाम की मदद के लिए, इमाम की नुसरत के लिए उसको निकलना पड़ता है। तो मोहब्बत भी, शहीदों की मौत ऐसे ही थोड़ी मिलेगी अजीजों, मोहब्बत तकाजा करती है, जिससे इंसान मोहब्बत करता है उसकी पैरवी करता है। कैसे हो सकता है, मोहब्बत भी करूं और दिल भी दुखाऊं? मैं कहूं कि मुझे आपसे बड़ी मोहब्बत है, मोहब्बत तो है लेकिन ऐसे काम करूं जिससे आपको तकलीफ हो, ये मोहब्बत की निशानी नहीं है। मोहब्बत ये है कि इंसान ऐसे काम करे कि जिसके जरिए से जिसे वो मोहब्बत करता है उसको खुश कर सके, और मोहब्बत का तकाजा ये है। इसीलिए तो नजुल बलागा में मौला कहते ना, अगर खुदा ने नमाजों को वाजिब न किया होता फिर भी बंदे के लिए जरूरी था कि शुक्राने के तौर पे वो नमाजों को अदा करता। अब तो वाजिब कर दी है, अब हम ये भी कह सकते ना, अगर बीबी हमारे ऊपर हिजाब वाजिब न होता लेकिन चूंकि आपकी रजामंदी इसमें है, आप चाहती है, अब तो वाजिब कर दिया है, तो बीबी की रजा के लिए तो और ज्यादा दिल पसंद हिजाब हो जाना चाहिए कि क्यों मैं सख्ती की वजह से हिजाब करूं, क्यों मैं ऐसे हिजाब करूं कि मेरा तो दिल नहीं चाहता ऐसी काली चादर पहनूं जो
मेरा भी दिल चाहता है कलरफुल चादरें पहनूं। नहीं, दिल से पैर भी बीबी चूंकि आपको पसंद नहीं है, शहजादी क्योंकि आप इसको पसंद नहीं करती, और मोहब्बत जो है वो हमेशा इताअत का मुतालिबा करती। जितनी हम मोहब्बत ज्यादा करते उतना ही अपने आप को सरे तस्लीम खम कर लेंगे। अहलुल बैत इससे नाराज होते। और मेरी अजीज माँ बहने, ये दुनिया एक गुजरगाह की तरह से, ये बड़ी आसान जिंदगी जो हमें बड़ी मुश्किल और टफ लग रही है, इसके बाद की जिंदगी कैसी है, बहुत तूलानी है। आज तो कोई तकलीफ है, परेशानी है, मुसीबत से किसी से जाके बता देंगे, दिल का बोझ हल्का हो जाएगा। जब कब्र की चार दीवारी बंद हो जाएगी, इंसान होगा और उसके आमाल होंगे। और जनाबे अबू जरे गफ्फारी को जब शहर बद्र कर दिया गया था, जनाबे अबू जरे गफ्फारी को जब शाम भेज दिया गया था, जब इन्हें रब्जा भेज दिया गया था, कहते एक चाहने वाले ने कहा था कि अबू जर कुछ नसीहत करो, ए अबू जर हमें कुछ नसीहत करो, कुछ ऐसी मुआवजा कहो, हमें कोई ऐसा हिकमत की बात कहो, नसीहत करो जो हमारे दिलों पर असर करे। जनाबे अबू जर गफ्फारी ने कहा कि जब तुमने मुतालिबा किया है कि मैं तुम्हें नसीहत करूं, तो बस बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं तुम्हें इतनी नसीहत करना चाहता हूं कि जिसे तुम दोस्त रखते हो उसके ऊपर जुल्म न करो, जिसको तुम दोस्त रखते हो, जिसको तुम पसंद करते हो उसके ऊपर जुल्म न करो, और न ही उसको तुम उसके साथ तुम दुश्मनी करो। जब ये जुमला सुना, पढ़ा लिखा हुआ, तो अबू जर के मानने वालों ने, जिन्होंने कहा था अबू जर नसीहत कीजिए, उन्होंने फिर से खत लिखा, कहा अबू जर अब जुमले की वजाहत करो, समझ में नहीं आता, इंसान जिसको दोस्त रखता है उसके साथ कैसे दुश्मनी कर सकता है, जिसको पसंद करता है उसके साथ कैसे वो उसके ऊपर कैसे वो जुल्म कर सकता है, अबू जर बताओ, ये जुमला हमारे समझ में नहीं आता। जनाबे अबू जर कहते समझ लो, इंसान सबसे ज्यादा किससे मोहब्बत करता है, अपनी जात से, खुद से मोहब्बत करता है ना, अपनी जात उसे बड़ी अजीज होती है। इंसान अपनी जात से ज्यादा किसी से मोहब्बत नहीं करता। पता चले यहाँ पे आग है, यहाँ पे खतरा है, तो वहां से बच बच के चलेगा, कहीं मेरी जात नुकसान में न पड़ जाए। तो जनाबे अबू जर कहते अपनी जात पे जुल्म न करो, अपनी जात से दुश्मनी न करो, यानी गुनाह जो है वो तुम अपनी जात के साथ दुश्मनी करते हो। ये गुनाह करना यानी ये बाद में कि खुदा की मासियत है, पहले तो अपनी जात पे तुम जुल्म करते हो, अपने ऊपर तुम अपने साथ तुम दुश्मनी करते हो। गुनाह के चंद लम्हों की लज्जतें लंबे वक्त का अजाब छोड़ के जाती है। दुनिया में कितनी देर लज्जत मिलेगी, 50 साल, बहुत ज्यादा मैंने बता दिए, वहां पे हजारों हजारों और लाखों लाखों साल उस आग में जलाया जाएगा। अकलमंद इंसान वही है जो ख्वाहिशात को कंट्रोल में कर ले, यहाँ पे अपने नफ्स पर कंट्रोल कर ले, ताकि उस हमेशा की आग से अपने आप को बचाए। और छठे इमाम का जमाना, कहते कि अब्दुल्ला इब्ने सुलेमान, दो रावी ने इस रिवायत को लिखा है, एक तो अल्लामा मजलिसी ने लिखा, दूसरे आयतुल्ला दस्तगैब शिराजी, दोनों आलिमों ने अपनी किताब में इस खत को लिखा है। मैं पूरा खत नहीं बयान करूंगी आपकी खिदमत में किसी और मौके पर, लेकिन अब्दुल्ला नज्जाशी, उसका एक गुलाम था, कासिद था, जो अब्दुल्ला सुलेमान कहते कि मैं बैठा था छठे इमाम के पास और नज्जाशी का खत लेके आया। कौन आया? नज्जाशी का गुलाम। और इमाम को जैसे खत मिला, इमाम ने खत खोला और पढ़ा, पूरे खत का मजमून खुलासा, इमाम मैं अभी हुकूमत के कामों में बहुत मुब्तला हो गया हूँ, बहुत ज्यादा मेरे हुकूमत के काम है, लिहाजा मुझे कुछ हिदायत कीजिए, मुझे ऐसा रास्ता बताइए कि जिस रास्ते पर चलूं तो खुदा मुझसे राजी हो जाए, इमाम मुझसे राजी हो जाए, मैं उस कामों से दूर रहूं जिससे खुदा मुझसे नाराज हो, मौला आप मुझसे नाराज हो। फिर नज्जाशी का पूरा खत मारेफत से भरा हुआ, आज टाइम नहीं है, मैंने पूरे खत का निचोड़ मफहूम बयान कर दिया, क्योंकि कायनात में जिसको जो भी नेमत मिलती है ना, मौला आपके सदके में मिलती है, मैं चाहता हूँ हिदायत मिल जाए। इमाम ने जो खत का जवाब लिखा है ना, मौला मुझे कुछ नसीहत कीजिए, मैं माले खुंस किसे पहुंचाऊं, अब ये पूरा डिटेल जितने भी सवाल थे, बस दो पैराग्राफ इमाम ने जो उसके खत के जवाब में लिखे, बस दो पैराग्राफ, इमाम ने कहा नज्जाशी खुदा तुझे सलामत रखे, खुदा तेरी इज्जत में इजाफा करे, जब तक तू परवरदिगारे आलम के बताए हुए रास्ते पर चलता रहे, चूंकि खुदा है जो इज्जतों पर
कुदरत रखता है, ये वो कादिर है परवरदिगार जो हर चीज पे कुदरत रखता है। और ए नज्जाशी, मैंने तेरा खत पढ़ा, मजमून से मैं आगाह हो गया। तूने जो खत लिखा ना मैंने पढ़ लिया, मैं मजमून से आगाह हो गया। तू क्या पूछना चाहता है? तूने बताया खत में कि तू अहवाज के इलाके के काम में मसरूफ हो गया है। ये जान के खुशी भी हुई और गम भी हुआ, दुख भी हुआ और मैं राजी भी हुआ। अब इमाम बताते, खुश इसलिए हुआ क्योंकि शायद तेरे हुकूमत पे आने की वजह से हमारे आले रसूल को जो कमजोर कर दिया गया है, शायद तेरे जरिए से उन्हें ताकत मिल जाए। हमारे दोस्त जो बरहना है, जिनके पास लिबास नहीं है, तेरे जरिए से शायद उन्हें लिबास मिल जाए। जो कमजोर कर दिए गए उनको ताकत मिल जाए। दुश्मनों ने जो हम अहले बैत के आल के खिलाफ आग भड़काई है, शायद तेरी रहमत का पानी उस आग को बुझा दे, तेरी मेहरबानी उस आग को बुझा दे। तू हमारी आल के साथ मेहरबानी से पेश आ, और अगर तू ऐसा करने वाला हो जाए तो मेरे लिए खुशी का सबब। लेकिन एक छोटी सी बात जो मुझे दुखी कर दिया, मैं डरा, मुझे खौफ महसूस हुआ, वो एक छोटी सी बात ये है कि हो सकता है तू इस हुकूमत पर आए और हुकूमत पर आने के बाद हमारे गरीब शियों को, हमारे चाहने वालों को तू परेशान कर, उनके लिए तू जिल्लत का सबब बन जा, उनके लिए तू अजियत का सबब बन जा, उनको तकलीफ देने वाला तू बन जा। जो नहीं टैक्स अदा कर सकते उनसे भी तू जबरदस्ती टैक्स वसूल कर, हमारे आल को, हमारे चाहने वालों को तू परेशान कर। तो सुन ले, अगर तूने ऐसा किया, मैं इस बात से डरता हूँ, इमाम ये नहीं कहते मैं डरता हूँ तो हमारे शियों को परेशान करेगा, इमाम कहते मैं इस बात से डरता हूँ कि अगर ऐसा किया तूने। देखिए दोनों चीजें हैं, लेकिन इमाम क्या बताना चाहते, तू अपने खात्मे को देख, तू अपने अंजाम को देख। ये ना सोच के किसी को थप्पड़ मार के तेरे दिल को सुकून मिल गया, ये थप्पड़ तूने उसको नहीं मारी, तूने अपने चेहरे पर लगाई है। तू खुद बरजक में इस अजाब में मुब्तला होगा। आज तो सामने वाला किसी से जाके बता भी सकेगा, तू कब्र में जाएगा तू किसी से नहीं बता सकेगा। यानी इंसान अपनी जात पे जुल्म करता है। इमाम ने क्या बताया, मैं डरता हूँ इस बात से, तू जुल्म तो करेगा इन लोगों पर, लेकिन डरता हूँ कि इस हाल में अगर तू इस दुनिया से गया तो जन्नत तो दूर की चीज है, जन्नत की खुशबू भी तेरे मशाम तक नहीं आएगी, जन्नत सूंघना भी तुझे नसीब नहीं होगा, तू जन्नत तक नहीं पहुंच पाएगा। और इसी बात से मुझे डरे। बस इमाम ने और भी खत में आगे कुछ लिखा है, लेकिन बहरहाल मेरी अजीज माँ बहने, ये वो अय्याम है, ये उस बीबी के अय्याम है कि जिस शहजादी की मोहब्बत में, जिस कसरत के साथ हमने मजलिसों में शिरकत की है, बस मैं शुक्रगुजार हूँ, मैं शुक्रगुजार हूँ उस शहजादी फातिमा जहरा की जिसने मुझे तौफीक दी। ये 10 दिन मैं बीबी की जो खिदमत कर सकी, और इसी के साथ साथ बानी मजलिस, शहजादी कौनैन और हाजरीन मजलिस के, जिन्होंने मुझ तालिबे इल्म की मजलिस को इस तवज्जो के साथ सुना। जबकि देखिए, हमेशा मैं यही कहती हूँ कि शुक्रिया तो बहुत छोटा सा लफ्ज है, बहुत छोटा सा लफ्ज है, और इस शुक्रिया के बदले में हम अपनी नेकी को जाया करना नहीं चाहते। इसका असल बदला तो रसूल की बेटी मुझे और आपको दे। बस बीबी हम आपसे बदला चाहते, जो भी हमने काम किया है बीबी उसको इतना खुलूस से भर दीजिए कि बानी मजलिस, हाजरीन मजलिस, जो अपने कामों को छोड़ के, अपने कीमती वक्त को यहाँ पे सर्व करने के लिए, अपने घर को छोड़ के, अपने तमाम कामों को छोड़ के ये जो मजलिसों में शिरकत की है, ए बीबी इनके दामनों को गौहरों से छलका दीजिए, और जो गौहरों से आप छलकाने वाली है बीबी, हमें उसमें आखिरत की कामयाबी की दुआएं चाहिए बीबी, हमें जन्नत में आपका कुर्ब चाहिए, हमें जन्नत का आपका, जन्नत में आपका पड़ोसी बनाया जाए। मेरी अजीज माँ बहने, ये वो अय्याम है जब रसूल की बेटी को तन्हा कर दिया गया था। इसीलिए उलमा ज्यादा ताकीद करते हैं, कोई न था जो बीबी को दिलासा और तसल्ली देता। हत्ता के 40 दिन गुजर गए थे, और एक दिन बीबी ने पूछा था कि अली, क्या किसी ने मेरे बाबा का तुम्हें पुरसा दिया? और मौला ने सर से अमामा उतार के जमीन पे बिछा दिया था। मौला ने कहा था, फातिमा मैं
मैं तुम्हें तुम्हारे बाबा का पुरसा देता हूँ और तुम मुझे मेरे चचाजाद भाई का पुरसा दो। यानी मदीने वालों ने बीबी से अपने रुख को मोड़ लिया था और इसीलिए शायद ज्यादा ताकीर है। अय्याम फातिमा की महीम से शिरकत करो, बीबी को पुरसा देने के लिए आओ। मेरी अजीज माँ बहने, ये वो बीबी है जिसकी पसलियों को इस बेदर्दी से तोड़ दिया गया है कि एक दिन जनारे पिज्जा जब गई है मस्जिद में बुलाने के लिए, या अली जल्दी चलिए, अगर आने में देर हो गई तो मुझे डर लगता है कि कहीं आप बीबी से मुलाकात न कर पाओगे। बड़ी अजीब गरीब कैफियत है बीबी की, दर्द की शिद्दत में मुझे लगता है बीबी दम तोड़ देगी और जल्दी से मौला चले जनाबे पिज्जा के साथ। और जैसे ही घर में दाखिल हुए ना, मौला ने देखा बीबी बेहोश हो चुकी है, हालत गश में है, दाया हाथ फैलाती है तो बाएं हाथ को समेट लेती है और बाएं हाथ को फैलाती है तो दाया हाथ समेट लेती है। आपके समझ में कुछ आया? अजीजो, आयतुल्ला बशीर हुसैन नदवी कहते हैं क्योंकि दोनों तरफ की पसलियां टूट गई थी बीबी की, कभी एक हाथ फैलाती थी तो दूसरे हाथ को समेट लेती थी। आप सोचे कितना दर्द होगा बीबी की पसलियों में। यही टूटी हुई पसलियों वाली बीबी, रोने वाली माँ बहने, पसलियां मदीने में भी तोड़ी गई और पसलियां करबला में भी तोड़ी गई, लेकिन एक फर्क के साथ, मदीने में जला हुआ दरवाजा गिरा के रसूल की बेटी की पसलियों को तोड़ा गया और करबला में घोड़े के पैरों की नाल बंधी हुई है और घोड़े की टापों से जहरा के लाल के लाशे को पामाल किया गया, हुसैन की पसलियों को तोड़ दिया गया। रोने वाली माँ बहने, यहाँ पे मदीने में जब पसलियां माँ की टूटी तो एक बेटे ने देखा और करबला में जब बेटे की पसलियां टूटी तो एक माँ देखती रह गई। मेरा बच्चा नाजो का पला, मेरा हुसैन, ऐ जालिम लाशे को पामाल न करे। इसीलिए इमाम हसन मुश्तबा एक जाकिर के ख्वाब में आके कहते, जाकिर मेरी सबसे बड़ी मुसीबत के मसाइल क्यों नहीं पड़ता? कहा मौला, आपकी सबसे बड़ी मुसीबत यही है ना कि ऐसा कातिल जहर दिया गया, जिगर के टुकड़े तश्त में तड़पते हुए नजर आए। इमाम ने कहा, मुसीबत तो है लेकिन सबसे बड़ी मुसीबत नहीं है मौला। तो क्या सबसे बड़ी मुसीबत ये है कि लाशे घर से निकलते तो देखे लेकिन पलट के आते नहीं देखा? अजीजो, आप जानते हैं जब तक मैयत घर में पड़ी रहती है ना, घर वालों को मैयत देख देख के रोना आता है। अगर माँ की मैयत हो तो देख देख के रोते, अम्मा कैसे बातें करती थी, कैसे मेरे लाल कहके बुलाती थी। माँ ये क्या हो गया, जवाब नहीं दे रही। बच्चे मैयत को देख देख के रोते हैं, इसीलिए इस्लाम ने कहा जल्दी से जल्दी मैयत को उबल मंजिल पहुंचा दो। घर वालों के दिल को करार आ जाए, सब्र आ जाए, मैयत को देखते रहे तो उनके दिल घबराने लगते हैं, बेचैन होने लगते हैं, औलादे बर्दाश्त नहीं कर पाती है। रोने वाली माँ बहने, मदीने में एक जनाजा घर से चला, अभी तो ज़ैनब ने भाई की इस मुसीबत को बुलाया भी न था कि हाल जिगर के टुकड़े मैंने तश्त में देखे कि जनाजा पलट के घर वापस आ गया। लेकिन जब बीवी ने देखा जनाजा वापस आया तो कफन सुर्ख हो चुका था। अली की बेटी ने कहा, भैया मैंने तो सफेद कफन पहनाया था, ये सुर्ख कैसे हो गया? जनाजे पर तीर बरसाए गए और कुछ तीरों को ज़ैनब ने अपने हाथों से निकाला और बीबी निकालती जाती, उम्मुल मसाइब है ना, मसाइब की माँ है, निकालती जाती और रोती जाती है, कहती है, भैया इस दिन के लिए मैं जिंदा नहीं।
परवरदिगारा तुझे वास्ता मोहम्मद और आले मोहम्मद का, करबला के तमाम मजालिम का इंतकाम लेने, खुसूसन टूटी हुई जन्नतुल बकी को मकबरे में तब्दील करने, अपनी आखिरी हुज्जत के जहूर में ताजील फरमा। माबूद तुझे वास्ता रसूल की बेटी की टूटी हुई पसलियों का, रोने वाली माँ बहने, बस इमाम का एक जुमला और आपकी जहमत तमाम। बीबी के शिकन पे जो जला हुआ दरवाजा गिराया गया, एक कील थी जो बीबी के सीने में पेवस्त हो गई, खून जारी हुआ, एक बच्चा शिकन में शहीद कर दिया गया। हमल साकित होता है तो औरत को कितनी तकलीफ होती है, इस दर्द को अगर एक औरत न समझे तो कौन समझेगा। अजीजो बीबी कितनी कमजोर हो गई थी, मेरे छठे इमाम कहते हैं बस एक ही जुमला, समझ गए तो बहुत रोइएगा। छठे इमाम कहते मेरी दादी ऐसे पिस के रह गई जैसे कपड़ा धो के निचोड़ हो जाता है, इतनी कमजोर हो गई। जब बच्चों से पूछा अना अबल हसन, कहा अम्मा बाबा के गले में रस्सी डाल के जाने ले गए।
बीबी उठना चाहती है लेकिन उठ नहीं सकी, इतनी कमजोर हो गई है। बीबी को सहारा लेना पड़ा। बस अजीजो क्यों न रोए वाली, यही कहा था ना फातिमा, मुझे दुश्मनों के दरमियान तनहा छोड़ दिया फातिमा, मैं अकेला रह गया। कितना बड़ा मौला का सहारा थी शहजादी, कायनात के मुश्किल कुशा अली और अली की मुश्किल कुशा का नाम फातिमा है। बस आंखें आंसू है, दुआ कबूल होने का मौका है बीबी। जो जो परेशान हाल इस बज्म में आके बैठे हैं बीबी, इस बज्म से उठने से पहले हमारी तमाम परेशानियों को आप दूर कर दीजिए। माबूद तुझे वास्ता मोहम्मद और आले मोहम्मद का, परवरदिगारा तमाम मरहूमीन की मगफिरत फरमा, उन्हें जवारे मासूमीन में जगा इनायत फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम।